तो आज वीडियो में हम सीखेंगे दीवार एंड कॉलम के क्रैक्स। जैसे कि आपने देखा होगा जो वॉल होती है आपकी एंड कॉलम होता है उसके बीच में जो क्रैक्स आते हैं, ठीक है, जो वॉल जो जॉइंट होता है आपका वॉल्स जब हम मेजरिंग कर ले पहले कॉलम कास्टिंग कर देते हैं, उसके बाद हम ब्रिक मेजरिंग करते हैं। उसके बाद आपने देखा होगा कुछ टाइम के बाद जो वॉल्स हैं वॉल के अंदर जो जॉइंट होता है उस जॉइंट में क्रैक आने लगता है। इसका क्या रीज़न है और इससे हम कैसे बच जाएंगे, तो पूरी वीडियो के अंदर देखते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि क्रैक से बचना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसके दो उपाय होते हैं जिससे हम बचा जा सकता है और क्रैक से हम कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप वाल होते हैं जैसे कि ब्रिक मेजरिंग वाल है, उसके साथ साथ आप कॉलम कास्टिंग कर रहे हो, पहले अपने वाल बनाई, वाल के बाद आप कॉलम कास्टिंग करो, जैसे अपने उस बार में सेटिंग लगाने के बाद, तो उसमें क्रैक्स डेवलप नहीं होते हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में भी कंडीशन होती है, जैसे आपकी कोई वाल होती है तो वाल के बाद में अच्छे से पहले क्यूरिंग कर लेना है। तो क्यूरिंग करने के बाद प्रॉपर्ली सेटिंग लगाने के बाद सरिया रेनफोर्समेंट बनने के बाद तो कंक्रीट से पहले काम करने होते हैं, जैसे कि आपको इसकी अच्छे से क्यूरिंग करें। उसके बाद सीमेंट का घोल होता है वो इसमें डाल देंगे तो प्रॉपर्ली से इसका जॉइंट बन जाता है, ठीक है। बट लेकिन कंडीशंस दूसरी होती है, अगर पहले से ही कॉलम कास्टिंग हो चुका है उसके बाद हमें ब्रिक मेजरिंग करनी है तो वो हम कैसे फॉलो करेंगे। तो जैसे कि मैंने काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता भी चुका हूँ इस बारे में। सबसे पहले आपको कॉलम कास्टिंग करना है। तो कॉलम कास्टिंग करने के बाद जैसे आप फॉर्मवर्क खोलते हो, जैसे नेक्स्ट डे आप जो आपका कॉलम का फॉर्मवर्क होता है, जो सर्टिफ फॉर्मवर्क होता है उसको आप खोलते हो तो उसमें थोड़ा टक मार ले देंगे, इसको क्या बोलते हैं, हैकिंग बोलते हैं इसको। आप इसको थोड़ा हैकिंग कर देंगे तो इससे क्या होगा कि जब भी आप ब्रिक मेजरिंग करेंगे तो उसकी जो जॉइंट है, जो उसका जो बीच में जो जॉइंट होता है प्रॉपर्ली से मोर्टार होता है, प्रॉपर्ली से बॉन्ड बन जाएगा। दूसरा ये रहता है जैसे कि आपको इसमें प्लास्टर करना है, जैसे कि आपका ब्रिक वर्क का फेस है, ये ब्रिक वर्क का फेस रहेगा और आपका कॉलम का फेस रहता है। तो इसमें जो आपका स्मूथ सरफेस होता है, जैसे आप शटरिंग खोलते हो तो जो इस कॉलम का होता है स्मूथ सरफेस होता है, जैसे कि अच्छा चिकना होता है। बट इसमें आप थोड़ा सा हैकिंग कर लेंगे, जैसे करनी है बसोली के साथ इसमें अच्छे से रफ कर देंगे, इसको टक मार देंगे तो उस वजह से इसमें कॉलम में अच्छे से रफ सरफेस बन जाएगा इसका। तो प्लास्टर आसानी से बॉन्ड अच्छे से हो जाएगा, प्रॉपर्ली जो स्ट्रेंथ है प्लास्टर की प्रॉपर्ली से बन जाएगी। आपने देखा होगा कहीं पे जो प्लास्टर होता है वो क्रैक्स करने लगता है, तो कहीं पे आपने देखा होगा कि प्लास्टर ये जगह छोड़ देता है। तो वही रीज़न होता है कि जिसको जो हमारा अंदर को स्मूथ सरफेस होता है इसकी वजह से ये प्लास्टर छोड़ देता है। तो सबसे पहले हम ये वाला क्लियर हो गया, तो हमें कैसे करना होता है। तो सबसे पहले आपको कॉलम कास्टिंग करना है। कॉलम कास्टिंग में जैसे आप ब्रिक वर्क करेंगे तो जो आपका ये सरफेस होता है, ठीक है, जो आपका सरफेस होता है जैसे कॉलम का, तो उसमें प्रॉपर्ली स्मूथ कर देंगे तो रफ करने से आपका प्रॉपर्ली जॉइंट बन जाएगा। तो जो आपका स्लैब होता है, लेंटर होता है, जिसका बीम होती है, तो उसके ऊपर आपको ब्रिक वर्क करना है। तो उसमें आपको सबसे पहले ध्यान देना होता है कि जो आपका सरफेस होता है उसको प्रॉपर्ली से क्लीन कर लें, उसमें कोई डस्ट नहीं होना चाहिए। अच्छे से हमको पानी मार देना है, पानी मारने के बाद आपको ब्रिक वर्क करना है, ठीक है, अच्छे से। उसको सीमेंट को घोल भी डाल देंगे थोड़ा सा, तो वो प्रॉपर्ली जो इसके जो अंदर जो मोटर होता है, बॉन्ड होता है, प्रॉपर्ली से इसको पकड़ कर लेता है। दूसरा यहाँ पे इसी तरह यहाँ पे भी करना है आपको। जब भी आप ब्रिक मेजरिंग स्टार्ट करेंगे तो यहाँ पे जो कॉलम का सरफेस होता है अच्छे से टकाई कर ले। अगर कॉलम पे टकाई नहीं है तो उसको अच्छे से आप हैकिंग या फिर टकाई कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा फिर पानी जरूर मार देना है। पानी मारने से ये क्या होगा, जो इसकी नमी होगी जिसमें आप जो मोटर आप बीच में लगाएंगे, जैसे कि ब्रिक मेजरिंग करते जाएंगे, जो मोटर आप बीच में लगाएंगे तो मोटर क्या होगा, वो एब्जॉर्ब नहीं करेगा। जो पानी होता है इसका, जो मसाले का पानी होता है, वो सभी ये सीमेंट जो कॉलम होता है सूखा होता है, ये एब्जॉर्ब कर लेता है, इसको पानी को सोख लेता है। तो सीमेंट मसाला होता है उसकी जो टाइम टू टाइम वो स्ट्रेंथ जो होती है कमज़ोर हो जाती है वहाँ पे। तो इसको अच्छे से एक बार पानी मार देंगे, क्यूरिंग कर देंगे, उसके बाद आप चुनाई शुरू कर देंगे। उसके बाद हमारा इसमें टकाई रहती है तो सीमेंट का जो घोल होता है, सीमेंट का जो पेस्ट होता है, थोड़ा इतना पतला भी नहीं लेना है कि इसमें जैसे कि प्लास्टर में आप यूज करते हो इस तरह से नहीं करना है, आपको अच्छे से टकाई करके इसमें पेस्ट लगा देना है। उसके बाद आपको ब्रिक मेजरिंग स्टार्ट कर देना है और यहाँ पे बिल्कुल आपको जो चिनाई होती है बिल्कुल उसके नहीं चिपकाना है, थोड़ा इसको स्पेस रखिए ताकि जो मसाला होता है, मोटर है, प्रॉपर्ली से मसाला आपको अच्छे से फिल हो जाए। और यहाँ पे और इधर साइड में, दोनों साइड में प्रॉपर्ली से गैप नहीं रहना चाहिए। प्रॉपर्ली से आपका जो मोटर होता है, जो मसाला होता है, प्रॉपर्ली से फिल होना चाहिए, ठीक है। ये तो हमारा इसकी बात हो गई। अब दूसरी बात करते हैं, जैसे कि आपने क्या किया, काफ़ी लोग क्या करते हैं, जिस चुनाई कर देते हैं, कॉलम कास्टिंग कर देते हैं, उसके बाद आप चुनाई कर लेते हैं, तो वहाँ पे आपको क्या करना होता है, कैसे उसको बचा जाए। तो कुछ टाइम के बाद ये क्रैक करना स्टार्ट हो जाता है। उससे बचने के लिए आपको यहाँ पे प्लास्टर के टाइम जब भी आप प्लास्टर करोगे, जब भी आप वहाँ पे प्लास्टर करते हो तो प्लास्टर के टाइम पे यहाँ पे ग्रूव बना दे, जैसे कि आप ग्रूव बोलते हो। जैसे यहाँ पे प्लास्टर करते जाएंगे अच्छे से, तो यहाँ पे आप इस तरह से ये वाला जो ग्रूव होता है 5 mm 10 mm का, ये आपका प्लास्टर का सरफेस होता है, ये प्लास्टर सरफेस हो जाता है, ये प्लास्टर सरफेस, ये ग्रूव बना देते हैं। ग्रूव जिसको आप इस थोड़ा स्पेस बोलते हैं ग्रूव, ठीक है, तो ये आपको ग्रूव बोला जाता है।
तो ये ग्रुप बनाने से क्या होगा, जितनी भी आपकी जो हाइड्रेशन ऑक्साइड होती है, जो उसमें स्पेस होता है, तो उसमें गैस बनने लगती है, ठीक है। अगर इस पर प्रॉपर्ली से गैप बना रहता है, अगर इसके अंदर खाली जगह बनी रहती है, कोई भी थोड़ा भी स्पेस बना रहता है, तो उस स्पेस में थोड़ा इसमें एयर बनती है, तो उस वजह से आपको ये वाला जो प्लास्टर रहेगा इसमें प्रॉपर्ली से क्रैक्स नहीं आएंगे। और दूसरा पर्पज़ ये रहता है कि आप इसमें मुर्गा जाली यूज कर सकते हैं। मुर्गा जाली जो होता है तो प्रॉपर्ली से यहाँ पे इंस्टॉल कर देंगे। तो मुर्गा जाली आपकी 2 या 3 तरह की आती है, जैसे कि आप चिकन मैश होता है, जैसे कि आपके स्टील फाइबर होता है, स्टील फाइबर मैश होता है, स्टील वाला भी होता है, और एक फाइबर मैश भी होता है। तो दोनों तरह की आप इसमें यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे कॉलम का स्टील फाइबर यूज कर सकते हो, या फिर आप स्टील वाला भी यूज कर सकते हो, या फिर ओनली फाइबर वाला भी यूज कर सकते हो, ठीक है, जो जाली टाइप में होता है। तो यहाँ पे अच्छे से लगा के सीमेंट पेस्ट इसमें लगा देंगे। अगर आप स्टील वाली लगाते हो तो यहाँ पे प्रॉपर इसको पिन करना है आपको अच्छे से। ये वाली जो जाली होती है अच्छे से, इसकी चौड़ाई ज़्यादा रहनी चाहिए, कम से कम 4 इंच दोनों साइड में होना चाहिए। तो इसको अच्छे से इसको कील या नेल से अच्छे कर लेंगे। तो उसके बाद आपको जो सीमेंट होता है, सीमेंट मोर्टार होता है, तो उसमें थोड़ा सा रेशियो ज़्यादा रखेंगे, 1 या 1:2 का रेशियो। इसको पहले कच्चा कर देंगे 1 डे पहले, प्लास्टर से 1 दिन पहले, तो इसमें क्रैक्स नहीं आएंगे, ठीक है। तो उसके बाद हमारा जैसे कि स्लैब होती है, हमारा जैसे स्लैब हो गया या फिर बीम हो गया, जैसे हम टॉप में जाएंगे तो यहाँ पे भी कोई गैप नहीं रहना चाहिए। तो यहाँ पे भी आपके क्रैक्स आने के चांसेस रहते हैं। जब भी आप ब्रिक मेजरिंग करते हैं, पहले आप इसके इतने लेवल तक आप मेजरिंग कर लेंगे। तो नेक्स्ट डे जब आप ब्रिक मेजरिंग करते हो तो उस टाइम पे प्रॉपर्ली इसको थोड़ा छोड़ दीजिए, फिर नेक्स्ट डे इसको फिल कर दीजिए। या फिर आप ब्रिक मेजरिंग करते जा रहे हो तो प्रॉपर्ली इसको अच्छे से फिल कर दें। जैसे ईंट होती है, ईंटों के ऊपर प्रॉपर्ली मोटा रख दे, उसके बाद सब ये वर्क को फिल कर दे। जैसे अगर बिल्डिंग है या फिर कोई स्ट्रक्चर है, अगर आप नॉर्मल घर बना रहे हैं तो उस कंडीशन में सबसे बेस्ट मेथड ये रहता है कि पहले आपको कॉलम कास्टिंग करना है। तो कॉलम कास्टिंग से ये बेनिफिट रहता है कि प्रॉपर इसमें वाइब्रेटर लग जाता है, प्रॉपर कॉलम हो जाता है, प्रॉपर इसका साउल हो जाता है, प्रॉपर प्लम्बिंग हो जाता है, ठीक है। और दूसरा प्रॉपर्ली से इसमें वाइब्रेटर लगेगा, प्रॉपर्ली से कंपैक्ट हो जाएगा, कंक्रीट अच्छे से प्रॉपर्ली से कंपैक्ट हो जाता है। तो उसके बाद हमारा ब्रिक मेजरिंग करेंगे, उसके बाद हम बीम या कॉलम लगाते हैं। उससे बेनिफिट ये होता है कि जब भी आपका जो कॉलम होता है ये प्रॉपर्ली से कंपैक्ट हो जाता है, प्रॉपर्ली इसके प्लेस कर जाता है। जैसे हम ब्रिक मेजरिंग करते हैं, लेवल हम इसको मेंटेन कर दे, ये वाला जो टॉप लेवल है, टॉप लेवल तक ले आते हैं। उसके बाद हम जो कॉलम आप कास्टिंग करते हो, स्लैब कास्टिंग करते हैं, प्रॉपर्ली से सेटलमेंट हो जाता है इसके ऊपर, वॉल के ऊपर। फिर फ्यूचर में इसमें कोई क्रैक्स आने के चांसेस नहीं रहते हैं। तो आई होप आपको टॉपिक क्लियर हो गया होगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। बने रहे हमारे साथ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।